ये 4 काम कभी भी अपनी गरीबी में मत करना। नंबर 1, कभी भी अपने माँ बाप से महंगी चीज़ों के लिए जिद मत करना। नंबर 2, महंगी चीज़ें तभी खरीदना जब तुम्हारे पास उसे खरीदने के 10 गुना ज़्यादा पैसे हों। नंबर 3, लोगों की नकल करना बंद कर दो और कुछ ऐसे करो जिससे लोग तुम्हारी नकल करें। नंबर 4, जो लोग तुम्हारे गरीबी का मजाक उड़ाते फिरते हैं उनके साथ रहना आज से ही बंद कर दो, क्योंकि यह लोग ना तो खुद आगे बढ़ेंगे और ना ही आपको कभी आगे बढ़ने देंगे। इसलिए हमें सब्सक्राइब कर लो, हमेशा कुछ ना कुछ सीखने को मिलता रहे।